अस्सलाम वालेकुम माय लवली फ्रेंड्स। उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। आज मैं आपके साथ बहुत ही ज़बरदस्त अपनी पिज़्ज़े की रेसिपी शेयर करने लगी हूँ, चिकन टिक्का पिज़्ज़ा। उसके लिए जो चीज़ें चाहिए वो ये हैं। ये चिकन है, चिकन थाई ले लिया है मैंने और इसको मैंने पास्ता साइज पीसेस करवा लिए हैं। इसके अंदर जिंजर गार्लिक पेस्ट 1 टीस्पून, ऑयल और ये विनेगर है। ये तकरीबन मैं 1 टेबलस्पून के करीब डालूंगी। ये हाफ टी स्पून मिक्स हर्ब्स है, सॉल्ट है, ये आप अपने टेस्ट के मुताबिक डाल लें, चिली फ्लेक्स, पेपरिका पाउडर, ब्लैक पेपर पाउडर और ये टिक्का मसाला है। ये हाफ टी स्पून मैंने इसके अंदर डालना है। और ये पिज़्ज़े की टॉपिंग है, आप अपनी मर्जी के मुताबिक पिज़्ज़े की टॉपिंग डाल सकते हैं। ये चीज़ है, इसको मैंने श्रेड कर लिया है। ये मोज़रेला चीज़ है और ये चेडर चीज़ है। ये दोनों चीज़ मैं इसके अंदर ऐड करूँगी पिज़्ज़े की टॉपिंग के लिए। चलिए बनाना शुरू करते हैं। जी, मैं सबसे पहले पिज़्ज़ा की डो बनाऊंगी। उसके लिए जो चीज़ें चाहिए वो ये हैं। ये 2 कप सेल्फ रेजिंग फ्लावर है, 1 टीस्पून शुगर है, 1 टेबलस्पून यीस्ट है, ये पाउडर फॉर्म में है, 1 टीस्पून ये सॉल्ट है, ऑयल चाहिए ये मुझे 1 टेबलस्पून और ये मिल्क और वाटर है जो इसके अंदर, जिसके साथ मैं इसको गूंद लूंगी। सबसे पहले मैंने इस बाउल में हॉट वाटर लिया है। इसके अंदर मैं ये यीस्ट को और शुगर को डाल दूंगी और अच्छे से इसको मिक्स कर लूंगी। ठीक है, ये मैंने मिक्स कर लिया और इसको मैं 2 मिनट्स के लिए एक साइड पे रख दूंगी। अब मैं इसके अंदर ये सॉल्ट डाल देती हूँ और साथ ही ये ऑयल इसके अंदर मैं डालती हूँ। ये 1 टेबलस्पून के करीब और मैंने इसके अंदर डाल दिया है। ये 2 मिनट्स हो गए हैं। अब मैं इसके अंदर यीस्ट भी डाल रही हूँ। इसको मैं अच्छे से गूंद लूंगी। ये पानी और दूध का मिक्सचर है। इसके साथ ये मैं इतना ही यूज करूंगी जिसके साथ ये अच्छी सी एक डो बन जाए। इसको ज्यादा सख्त नहीं गूंदना। आहिस्ता आहिस्ता इसके अंदर पानी आप डालते जाएं। ये देख लें, ये बहुत सॉफ्ट से एक डो बन गई है और ये इतना दूध और पानी का मिक्सचर रह गया है। अब मैं ये थोड़ा सा ऑयल हाथों पे लगा के इसके ऊपर लगा देती हूँ और इसको तकरीबन हाफ एन आवर के लिए मैं इसको छोड़ दूंगी ताकि इसका साइज डबल हो जाए। तो फिर मैं इसको इसके साथ पिज़्ज़ा बनाती हूँ। अब सबसे पहले चिकन के अंदर ये सारे मसाले मैं डाल देती हूँ। इसके बाद 1 टीस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट है, ये इसके अंदर मैं डाल देती हूँ। विनेगर 1 टेबलस्पून है और 1 टेबलस्पून ही
ऑयल का मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। अब मैं इसको अच्छे से मिक्स करके 5 to 10 मिनट्स के लिए इसको छोड़ दूंगी ताकि ये सारे मसाले चिकन के साथ अच्छे से मैरिनेट हो जाए। तो फिर मैं इसको कुकिंग शुरू करती हूँ इसकी। अब ये 5 से 10 मिनट्स हो गए हैं। अब मैं ये सारा मिक्सचर इस पैन के अंदर डालती हूँ। थोड़ी सी आंच मैं तेज करती हूँ इसकी और अच्छे से इसको मैं कुक करती हूँ जब तक आप देखें ये अपना पानी बिल्कुल ड्राई कर दे, तब तक मैंने इसको कुक करना है। ये आप देखें कितनी तेजी से ये कलर चेंज कर रहा है। ये बहुत जल्दी ही पक जाएगा और फिर इसकी पिज़्ज़े की एक टॉपिंग बिल्कुल रेडी हो जाएगी। ये देखें बिल्कुल ड्राई हो रहा है, इसका कलर बिल्कुल चेंज हो गया है। बस इसको 2 more मिनट्स होंगे और इसके बाद ये पानी बिल्कुल ड्राई हो जाएगा और मैं इसको एक साइड पे रख दूंगी थोड़ा सा ठंडा होने के लिए। ये अब बिल्कुल रेडी है। अब मैं इसको आंच बंद कर रही हूँ और इसको ठंडा होने के लिए रखती हूँ। ये मैं आपको पिज़्ज़ा सॉस बनाना सिखाती हूँ बहुत ही आसान तरीके से। ये पसाटा सॉस मैंने ले ली है। ये असल में टमाटोस को बॉईल करके और इसको ग्राइंड करके बनाते हैं। ये मैंने तकरीबन 5 टेबलस्पून ले लिए है। ऑरिगेनो इसके अंदर जाएगा, ब्लैक पेपर जाएगा, सॉल्ट जाएगा, टमाटो केचप जाएगी और ये टमाटो प्यूरी है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं इसके अंदर टमाटो प्यूरी डालती हूँ। ये तकरीबन 2 टेबलस्पून के करीब मैं इसके अंदर डालूंगी। ऐसे मेरे अंदाजे के मुताबिक सबसे बेस्ट होता है, लेकिन मैं आपको फिर भी 2 टेबलस्पून के मुताबिक इसके अंदर मैंने ऐड कर दी है। ऑरिगेनो है, ये 1/2 टीस्पून है। ब्लैक पेपर, क्रश ब्लैक पेपर इसके अंदर, ये भी तकरीबन 1/2 टीस्पून होगा। सॉल्ट, इसमें ज़्यादा सॉल्ट नहीं आपने डालना, ये 1/2 टीस्पून से भी कम होगा। और ये टमाटो केचप, ये 1 टेबलस्पून मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। और ये पिज़्ज़ा सॉस बिल्कुल रेडी है पिज़्ज़े के ऊपर लगाने के लिए। ये देखें पिज़्ज़ा डो कितने अच्छे तरीके से राइस हो गई है। अब मैं इसको अच्छे से इसको थोड़ा सा मसल लूंगी। मैं अपने हाथ पे थोड़ा सा ऑयल लगा रही हूँ। इसको अच्छे से आपने थोड़ी देर के लिए गूंदना है। ये अच्छे से हो, अब मैंने इसको अच्छे से गूंद लिया है और अब मैं इसको हाफ करूंगी और उसके बाद इसको पिज़्ज़ा पैन के अंदर लगाती हूँ। ऐसे ही इसको आपने हाफ कर लेना है। और ऐसे ही इसके साथ 2 आपके पिज़्ज़ास बन जाएंगे आसानी से। अब मैं इसको राउंड शेप में बेल लेती हूँ।
ये अच्छे से मैंने राउंड शेप में इसको बेल लिया है। आप देखें, ये ज़्यादा थिन नहीं करना। इसका मैंने एक पैन ले लिया, उसमें बटर पेपर लगा लिया है। अब मैं इसके अंदर इसको फैला लूँगी। और एक फोर्क की मदद से आप इसके अंदर ऐसे निशान डाल लें। इससे ये राइस नहीं होगा, जैसे नान राइस हो जाता है। अब ये पिज़्ज़ा सॉस आप इसके ऊपर लगा लें। ये सबसे पहले चेडर चीज आप ऊपर फेंक लें। और अब मोज़रेला चीज, अब चिकन की टॉपिंग आप ऊपर फेंक लें। आप ऑनियंस, स्वीट कॉर्न्स, मिक्स पेपर्स, जो भी टॉपिंग आपको पसंद है आप इसके ऊपर डाल दें। जालापिनोस मुझे बहुत पसंद है। और इसको आप बेक करें 30 मिनट्स के लिए। जब आप देखें कि ये बिल्कुल राइस, अभी आपने इसको 5 मिनट्स के लिए छोड़ना है ताकि ये डो थोड़ी सी राइस हो जाए। और उसके बाद मैं इसको ओवन में रखती हूँ। अब ये थोड़ा सा राइस हो गया है और अब मैं इसके ऊपर स्प्रे कर रही हूँ ऑयल और स्प्रिंकल कर रही हूँ ऑरिगेनो। और अब मैं इसको बेक के लिए 180 डिग्री के ऊपर 15 to 20 मिनट्स के लिए इसको बेक कर रही हूँ। फिर मैं आपको दिखाती हूँ। ये पिज़्ज़ा बिल्कुल रेडी है, आप देख सकते हैं। इसको तकरीबन 15 to 20 मिनट्स लगे हैं। अब मैं इसको सर्व करती हूँ। अब इसके मैं आपको स्लाइसेस करके दिखाती हूँ। Pizza's ready. Don't forget to like and subscribe my channel. Thank you. Enjoy.